हेलो फ्रेंड्स, ये लीजिए सैमसंग M52 5G। बहुत ही अच्छी प्राइस में फ़ोन, 3 से 4 महीने अंडर वारंटी, बिल बॉक्स सारा कंप्लीट, और कहीं भी सिंगल स्क्रैच नहीं मिलेगा फ़ोन को आपको। बिल्कुल एकदम साफ क्लीन फ़ोन है। चॉइस 999 का लिया हुआ है कस्टमर का। अभी भी फ्लिपकार्ट पे यही रेट आप चेक कर लो। M52 5G आपको सिर्फ मिल रहा है 14,999 में। बहुत ही अच्छी कंडीशन में 14,999 में। जिसको भी लेना हो गणपति मोबाइल हाउस पे कॉन्टैक्ट करें। थैंक यू।